लखनऊ के केसरबाग इलाके में स्थित है सैकड़ों साल पुराना मंदिर, जहां लक्ष्मणपुर के रक्षक बाबा बटुक भैरव अपने बाल रूप में विराजमान है। इसी कारण इस मंदिर को बटुक भैरव मंदिर के नाम से जाना जाता है। यहाँ संगीत, नृत्य और साधना का संगम देखने को मिलता है, इसलिए इन्हें सुरों का राजा कहा जाता है। मंदिर की प्रतिमा लगभग 1000 से 1100 साल पुरानी मानी जाती है और इस मंदिर में भादों के आखिरी रविवार को एक भव्य मेला लगता है, जिसे लोग घुंघरू वाली रात कहते हैं।